بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يفنى منه الجمود ولا يؤدي الاعطاء والجود إذ كل معطي منتقص سواه وكل مانع مذموم ما خلا وهو المنان بفوائد النعم وعوائد المزيد والقسم ما اختلف عليه دهر فيختلف منه الحال ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين لا سيما مولانا ومولى الكونين أبي الحسن والحسين أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليهما السلام وأرواح العالمين لتراب مقدمهم فداء ولعن الدائم الأعداء من قيام يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كل وليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من أنصاره وأعوانه وأتباعه وشيعته والمستشهدين بين يديه السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين اللهم لعن أول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخر تابع له على ذلك اللهم لعن الإصابة التي جاهدت الحسين وشايعت وبايعت وتابعت على قتله اللهم لعنهم جميعا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر المتشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله لا يعلم تأويله إلا الله وراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب صدق الله العلي العظيم درود برد محمد وآل محمد اس آیت کے ذیل میں چل رہی تھی اور آپ کی خدمت میں نے عرض کیا کہ قرآن کی یہ آیت انتہائی اہم اور امپورٹنٹ آیت ہے مسئلہ امامت کو بیان کرنے کے اعتبار سے امامت کے مسئلے کو حل کرنے کے اعتبار سے کہ جس قرآن کی آیت میں یہ بیان کیا جا رہا ہے کہ قرآن میں دو قسموں کی آیتیں ہیں یہ دو قسمیں جس کو آپ کی خدمت میں ہم نے بیان کیا ایک قسم کا نام ہے آیات محکمات اور دوسری قسم کا نام ہے آیات متشابہات یہ قرآن سورہ آل عمران کی آیت نمبر 7 واضح طور پر یہ بیان کر رہی ہے اور مفسرین بلا اختلاف متشابہ کا اور محکم کا جو معنی کیا محکم آیت اس آیت کو کہتے ہیں کہ جس کو انسان سمجھ سکتا ہے کس طرح سمجھے گا یہ امپورٹنٹ نقطہ ہے اس آیت کو کس طرح سمجھے گا یعنی اگر ہم نے آیات
मुहकमात को पढ़ लिया तो हमें समझ में आ गई वो आयत, नहीं। इसके लिए कुछ चीज़ें ज़रूरी है, वो इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि आने वाले गुफ्तगू में बयान करें, क्योंकि जो असल कुरान की आयात हैं वो तो आयात मुहकमात हैं। असल से मुराद हम और आपके लिए, हम और आपसे मुराद लेमैन नहीं। हम और आपकी डेफिनेशन क्या है? हम और आपकी डेफिनेशन है गैर अस खुदा और मोहम्मद और आल मोहम्मद, ये है हम और आप। अब इसको दायरे को वसी करते हैं, शेख सदूक, शेख तूसी, शेख अंसारी, अल्लामा इल्ली, फखरुल मुहक्किकीन हो, ज़ुरारा हो, मोहम्मद इब्न मुस्लिम हो, सलमान फारसी हो, अबू ज़र गफ़ारी हो, मेहताद हो, जिसको भी आले मोहम्मद के अलावा, ये सब हम और आप में शामिल हैं। आयात मोहकमात सबके लिए, आयात मुतशाबे, इस सिलसिले में हमारी कुछ गुफ्तगू चल रही थी, आयात मोहकमात की डेफिनेशन बयान की कि जिसको हम और आप समझ सकते हैं। समझे हुए इस दुनिया में नहीं आए हैं, तवज्जो कर रहे हैं, इसके लिए थोड़ा सा वक्त देना पड़ता है। जो हमने पहली तकरीर में देने की कोशिश की तो बाज़ लोगों ने शिकायत की, मौलाना इस तरह नहीं चलेगा, यानी किस तरह, यानी कुरान समझना नहीं है, कुरान में ज़्यादा टाइम नहीं लगाना है, कोई नुक्ते होने चाहिए, कोई थोड़ी सी बहरा जो भी उसका नाम दे, दुरूद पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद। चाइना में रहने वाला वो शख्स कि जिसको अलिफ बे हुरूफ तहज्जी का अलिफ भी ना आता हो वो भी समझ सकता है, लेकिन जाहिर समझने के लिए अब उसको किन किन चीज़ों की जरूरत पड़ेगी, किन किन चीज़ों की जरूरत रहेगी, वो अपने मकाम पर। लेकिन कुरान कह रहा है आयात मुहकमात है जिसको वक्त देकर समझा जा सकता है। कितना वक्त जो देगा उसके एतबार से वो समझेगा, जितना वो वक्त देगा इतना ही वो समझ सकेगा। लेकिन बहरहाल ये आयात वो आयात है कि इंसान के लिए पॉसिबल है, मुमकिन है कि वो समझ सकता है। आयात मुतशाबे कि जिसको डिफाइन करने वालों ने डिफाइन क्या किया कि वो आयात के जिसमें एक जुमले में, एक सेंटेंस में दो माने समझ में आ रहे हो और मुसावी, बिल्कुल ये माना भी हो सकता है, ये माना भी हो सकता है, या कम से कम इंसान ये कह सकते हैं कि भाई मुझे समझ नहीं आ रहा है कि इससे क्या मुराद हो सकती है, किसकी किताब है, खुदा की। तवज्जो कीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट होता है इंशाल्लाह आगे गुफ्तगू में कि खुदा की किताब है। इस किताब को लिखने वाला, अब लिखने अस्बाब मजाज कह रहा हूं मैं, इस किताब को लिखने वाला, इस किताब को बयान करने वाला अल्लाह सुभानहु व तआला की ज़ात है। हर किताब का कोई ना कोई राइटर हुआ करता है, इसका राइटर है अल्लाह की ज़ात, इसका राइटर है अल्लाह की ज़ात, और राइटर है अल्लाह की ज़ात। इस किताब में दो किस्म की आयात हैं, एक आयात का नाम है आयात मुहकमात जिसको हर इंसान समझ सकता है, दूसरी कुरान की आयत की जो किस्म है वो है आयात मुतशाबे, कि एक जुमला है लेकिन इस जुमले से मुअल्लिफ की, मुसन्निफ की, राइटर की, कहने वाले की, खुदावंद मुताल की क्या मुराद है, ला यालमु ताबीलहू, इस आयात मुतशाबे की ताबील को कोई नहीं जानता है। हाँ अगर से कुछ गुमराह लोग, ये कुरान की ताबीर है, मेरी ताबीर नहीं है कि आपके मौलाना आप ह्यूमैनिटी के खिलाफ बात कर रहे हैं। الذين في قلوبهم زيغ कि जिनके दिल हक से हटे हुए हैं, जो बातिल हैं, जो लोग बातिल हैं, वो इन आयात मुतशाबे को अपने एतबार से तावील करते हैं। तावील की गरज क्या है? तावील की गरज है फितना। तावील की गरज क्या है? फितना। अच्छा फितना किसको कहते हैं? फितना किसे कहते हैं? जाहिर फितना एक बहुत ही वसी उन्वान है, इंशाल्लाह कुछ मिसालें फितने की एग्जांपल्स दूंगा आपको, कि फितने की एग्जांपल में एक एग्जांपल ये है कि वो इंशाल्लाह की खिदमत में बयान करूंगा। तो जो फितने की गरज से जिनके दिल टेढ़े हैं,
तवज्जो कीजिएगा, ऐसा नहीं है कि इंसान ला इल्मी में, तवज्जो कीजिएगा सुनते को, आयत मुहकमात जिसका मतलब वाज़े और रोशन है, जिसका मतलब वाज़े और रोशन है, और किस तरह वाज़े है, किस तरह रोशन है, किस तरह समझना है, ये इंशाल्लाह शायद आगे की गुफ्तगू में मैं बयान कर सकूं। आयत मुतशाबे, ऐसा नहीं है कि आयत मुतशाबे में इंसान मासूम होकर, मासूम वो मासूम नहीं, बेचारा लापर बेचारा अनजाने में नहीं, आयत मुतशाबे की जो तफसीर करेगा वो कभी अनजाने में नहीं कर सकता है। आयत मुतशाबे की तफसीर करने वाला जानता है कि फी कल्बिना ज़ैफ़ुन, आयत मुतशाबे की तफसीर करने वाला जानता है कि मेरा दिल टेढ़ा है, मैं हक से फिरा हुआ हूं, और मैं आयत मुतशाबे की तफसीर कर रहा हूं। इत्तला अल-फितना व इत्तला ताबील है, और कुरान क्या कह रहा है, ला यालमु ताबीलहु। बड़ा मसला मुझे, मैं कहां स्टॉप करूं, अगर मैं नासिकुन पे स्टॉप करूं। लेकिन एक बात जो आमतौर पर एक तरीकेकार होता है, किसी जो हमने हौजे में देखा कि भाई जब आप कोई बात कर रहे हो, कोई मसले को डिस्कस कर रहे हो, तो शुरू में अपनी नजर नहीं देनी चाहिए, बल्कि इंसाफ के साथ डिस्कस करना चाहिए, और आखिरी में जो नतीजा निकल रहा है उसको कबूल करना चाहिए। अगर से मेरा और आपका अकीदा यह है कि आयत कहां स्टॉप हो रही है, ला यालमु ताबीलहु, कि इस कुरान की आयत, कौन सी आयत, आयत मुतशाबे, आयत मुतशाबे की ताबील को कोई नहीं जानता है, इल्लल्लाह व रासिखून फिल इल्म, अल्लाह के अलावा और रासिखून फिल इल्म, इनके अलावा कुरान की आयत कि इन आयत, कौन सी आयत, आयत मुतशाबे, आयत मुतशाबे को कोई नहीं जानता है सिवाय अल्लाह के और रासिखून फिल इल्म के, रासिखून फिल इल्म के। खूब एक दुरूद पढ़ते मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, किताब की असास, किताब की बुनियाद बयान की गई। अब कल आपकी खत्म में हमने बयान किया था उम का माना, उम एक माना करने वालों ने माना किया, क्या माना किया कि मुतशाबे को पलटा दे मुहकम की तरफ, क्योंकि मां की तरफ बच्चा पलटता है, बच्चा रुजू करता है मां की तरफ, इसलिए मां को कहते हैं उम। तो कुरान में मुहकम को उम्मुल, मुहकमा को उम्मुल किताब का, यानी मुतशाबे हक को पलटा दे मुहकमा की तरफ, तो मुतशाबे, मुतशाबे क्या हो जाएंगे, सॉल्व हो जाएंगे, मुतशाबे हल हो जाएंगे। आज ये खत्म में अर्ज किया कि ये पॉसिबल नहीं है, ये मुमकिन नहीं है ये माना करना, क्यों, इसीलिए कुरान ये कह रहा है कि ला यालमु ताबीलहु इल्लल्लाह हद अकल। वरासिखों को अगर हम फिलहाल छोड़ दें कि कुरान की ताबील को कोई नहीं जान सकता सिवाय अल्लाह सुबहानहू व तआला के, आयत मुतशाबे को कोई नहीं जान सकता है। और मैंने मिसाल दी थी बुयूत की, बुयूत की मैंने आपकी खिदमत में मिसाल दी थी कि अगर आयत मुतशाबे को पलटाने के बाद समझा जा सकता था तो मैंने ब्लैंक चेक दिया, मुझे कुरान से साबित करके बता दीजिए, फी बुयूत अज़नल्लाहु अन तुरफ़ा व युज़करु फीहा युसब्बिहु लहू फीहा बिलग़ुदूबि वल आसाल, कुरान से बता दीजिए इस बुयूत का मतलब क्या है। अगर आयत मुतशाबे को पलटा कर अगर तर्जुमा हो सकता तो बता दीजिए मुझे, कोई मुसलमान कोई मुफस्सिर जुरत नहीं रखता कि कुरान से ये साबित कर सके, कुरान से ये साबित कर सके। अब यहाँ पर एक नुक्ता शायद कल आखिरी गुफ्तगू में जल्दी में बयान ना हो सका, लेकिन रद्द देने के लिए और वजाहत देने के लिए एक दुरूद पढ़ते मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, اللهم صل
आखिरी जो नुक्ता बयान किया था शायद वो मैं वाज़ेह ना कर सका कि बुयूत में जो अहले घर हैं या अंबिया हैं या आयमाए अथार अलैहिस्सलाम और आयमा आयमाए अथार अलैहिस्सलाम जो कि अबू जमाने में बिनते रसूल और अमीर मोमिनीन अलैहिस्सलाम की शख्सियत थी। लिहाजा कहने सवाल करने वाले सवाल किया कि क्या ये बैत भी इस आयत का ये घर भी आया इस आयत का मिसाक है। तो रसूल ने फरमाया नाम हिया अफर नाम हिया नाम हुआ यहिया मिन अफाज़िलहा कि अंबिया के घरों की निस्बत भी अफजल तरीन घर अली और फातिमा का घर है अली और फातिमा सलामुल्लाह अलैहिमा का घर है। बस अब यहाँ पर घर की बुलंदी किस एतबार से है? घर की बुलंदी न दरो दीवार की वजह से है कि कैसा मटीरियल लगा कैसी किस किस्म के दरवाजे लगे न घर के मटीरियल के हवाले से न कसरत जिक्र की वजह से है बल्कि देखना यह कि जिक्र करने वाले की मारिफत का लेवल क्या है। चूंकि अगर कसरत के एतबार से होता तो अब जो कल मैंने आपकी खिदमत में मिसालें दी हजरत ईसा का घर सबसे बुलंद होना चाहिए था हजरत खिज्र का घर उनसे ज्यादा बुलंद होना चाहिए था हजरत नूह का घर आयमा के घर से कम अज कम बुलंद होना चाहिए था। लेकिन अमीर उल मोमिनीन जिनकी उम्र मुबारक फकत 63 साल है बिनते रसूल जिनकी उम्र मुबारक फकत 18 साल है बस तवज्जो कीजिएगा कसरत जिक्र नहीं है घरों की बुलंदी का सबब बल्कि वो मारिफत का लेवल है। अगर आपकी खिदमत में हजरत इब्राहिम की मैंने आयात बयान की थी कि हजरत इब्राहिम अपनी मारिफत की अफजाइश के लिए अपनी मारिफत के बढ़ाने के लिए खुदा से सवाल करने कुरान की आयत और अमीरुल मोमिनीन फरमाते हैं लोग कुछ पता लगता मर्दत तो यकीना अगर मेरे सामने से अगर पढ़ते हट जाए तो मेरी मारिफत के लेवल में कोई इजाफा होने वाला नहीं है। बस जब अमीरुल मोमिनीन सलामुल्लाह अलैह मारिफत के उस लेवल पर है बस मयार क्या है मयार यह है कि इबादत की कैफियत कैसी है क्वालिटी कैसी है क्वांटिटी नहीं। अगरचे ये घराना ऐसा घराना जहां क्वांटिटी भी नजर आती है क्वालिटी भी नजर आती है। है कोई ऐसा घर तारीख में तारीख इस्लाम में दिखा दे हजरत आदम से लेकर आज तक मुझे तो नहीं मिला जहां पर ये बयान किया गया हो जो अमीरुल मोमिनीन सलामुल्लाह अलैह की शान में मिलता है कि एक एक शब में हजार हजार रकत नमाज पढ़ने वाले शख्स का नाम है अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम। फरिश्ते लेकिन नहीं मिन अफाज़िलहा सबसे अफजल तरीन बैत किसको कहा सबसे अफजल तरीन घर किसको कहा अली और फातिमा सलामुल्लाह अलैहिमा के घर को कहा। वजह क्या है मारिफत का वो लेवल है मारिफत का लेवल क्या है खुदारा देखिए ये फकत वाहवा करने के लिए नहीं है सुभान अल्लाह करने के लिए नहीं है लेकिन काना लकुम फी रसूलिल्लाह उसवतुन हसना रसूल की जिंदगी हो रही है आयमाए अथार अलैहिस्सलाम की जिंदगी ये हमारे नमूना हयात है। अगर कि किसी जाहिल के जहन में ये ख्याल ना आने पाए कि हम भी मकामे अमीरुल मोमिनीन तक पहुंच सकते हैं मैं ताबीर इस्तेमाल की ये मेरी ताबीर नहीं है जब किसी कहने वाले ने एक मुफक्किर ने शिया मुफक्किर ने जब ये कहा कि मकामे फातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा या मकामे अमीरुल मोमिनीन सलामुल्लाह अलैह वो है कि एक नाउज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक नक़ल कुफ्र कुफ्र नबाशत नक़ल जहल जहल नबाशत कहने वाला ये कहता है कि मकामे फातिमा वो है सलामुल्लाह अलैहा कि एक आम औरत भी उस नाउज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक के उस मकाम तक पहुंच सकती है या कहने वाले ने ये कहा कि एक आम मर्द अमीर मोमिन सलामुल्लाह अलैह के मकाम तक नाउज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक पहुंच सकता है। आयतुल उज़्मा मरहूम सैयद सैयदुल हकीम आलल्लाहु मकामहु वअन दुख होता है मुझे हमारी कौम का माजर के साथ मैं आप लोग की शान में गुस्ताखी नहीं करना चाह रहा हूँ मैं सिर्फ फेसबुक और व्हाट्सएप की बिना पर ये बात कर रहा हूँ मुझे नहीं मालूम है मैंने ना आपके फेसबुक देखे ना आपके व्हाट्सएप देखे लेकिन जो उर्दू जबान बोलने वाले का मैंने फेसबुक और व्हाट्सएप जो थोड़ा बहुत देखा
अफसोस होता है, माजरत के साथ ये जुमला कह रहा हूं कि हमारी पस्ती की अलामत है, हमारी पस्ती की अलामत है। इतना बड़ा मर्जे इस दुनिया से चला गया, न कहीं स्टेटस पे नजर आता है, न व्हाट्सएप पे नजर आता है, न फेसबुक पे नजर आता है। एक जुमला कह रहा हूं, याद रखिएगा, चंद दिनों पहले जिस अजीमुशान मर्जे का इंतकाल हुआ, अगर ये कोई पॉलिटिशियन होता, अगर ये मर्जे कोई पॉलिटिशियन होता तो हमारे दर और दीवार पे उसकी तस्वीरें नजर आ रही होती, हमारे दर और दीवार पर, हमारे फेसबुक, हमारे व्हाट्सएप भरे हुए होते उनकी तबलीगात से। लेकिन इनका कसूर क्या था? इनका कसूर ये था कि उलूम आले मोहम्मद का जानने वाला था, उलूम आले मोहम्मद का जानने वाला था, यही कसूर था कि हम और आप आशना नहीं। लेकिन याद रखिएगा, चंद रोज पहले ये मैं कह रहा हूं, एक कयास की बिना पर कह रहा हूं कि जिस तरह शेख मुफीद अलैहि रहमा की वफात के ऊपर इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु ताला फरजहु शरीफ मर्सी मर्सिया इरशाद फरमा रहे हैं और गिरिया कर रहे हैं, उस मर्सी के अल्फाज बयान कर रहे हैं, क्योंकि शेख मुफीद उस दुनिया से गए। याद रखिएगा, अगर आज के दौर का अगर शेख मुफीद है, यही मराजीन है जो नजफ और कुम के मराजीन है, ये शेख मुफीद के मंजिलत पर है। जिस तरह शेख मुफीद की रहलत पर इमाम ज़माना का मंसूब सलामुल अलैह का मर्सिया मंसूब है, याद रखिएगा, चंद रोज पहले इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु ताला फरजहु शरीफ ने, मेरा दिल ये कहता है, और दिल की वजह क्या है? दिल की वजह ये है, तवज्जो कीजिएगा, दिल की वजह क्या है वो भी बयान सुन लीजिए कि क्यों मेरा दिल कह रहा है। इसलिए शेख मुफीद की कोई रिश्तेदारी नहीं थी, इमाम ज़माना शेख मुफीद की कोई रिश्तेदारी नहीं थी इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु ताला फरजहु शरीफ से, सिर्फ और सिर्फ शेख मुफीद का हुस्न ये था, शेख मुफीद का कमाल ये था कि मुहाफिज़े उलूम आले मोहम्मद थे, मुहाफिज़े उलूम आले मोहम्मद थे। ये जो हमारा मर्जी होता है ना, हमें क्या मालूम, एक मर्जी इस दुनिया से चला गया, हमने भी फातिहा पढ़ लिया, ज्यादा से ज्यादा हमें क्या एहसास, नहीं जानते 100 साल की जिंदगी, वो हदीस के कहने के बकौल, हदीस के मुताबिक वो खला कि जो खला पूर्ण नहीं हो सकता इला यौमिल कयामा, हमें एहसास नहीं है। मैंने कहा ना, अगर कोई पॉलिटिशियन होता ना तो यही बाहर तस्वीरें लगी होती, यही बाहर तस्वीरें लगी होती। इसलिए हम सोशल मीडिया पे चलते हैं, हमारा दीन कहां तक है? सोशल मीडिया। हम किससे जज्बात पर आते हैं? सोशल मीडिया से। हकायक में हकायक हम पर असर नहीं करते हैं, हकायक हम पर असर नहीं करते हैं, असर क्या चीज करती है हमें? सोशल मीडिया। अगर सोशल मीडिया में अगर सईदुल हकीम का अगर इतना ही शोर शराबा और इतनी ही अहमियत और उनके गम का इजहार किया गया होता, आयतुल उज़्मा सैयद अली सीसानी दामज़िल्लहुल आला के हवाले से जो बात नकल हुई, वो ये फरमाते हैं कि सबसे पहले और सबसे ज्यादा जिसको गम हुआ है सईद हकीम का, वो मैं हूं। वो इनके इन लोगों की बात कर रहे हैं, ना कि इमाम ज़माना की बात कर रहे हैं। लेकिन आज हमारी कौम को कुछ पता ही नहीं है, होगा कोई? बहुत सारे अबा कबा वाले आते हैं, वो समझते कोई मिंबर पे जिस तरह अबा कबा वाले आ जाते हैं, दो हदीस की आयात कर ली, दो कुरान की आयात याद कर ली, वो बस। हम उन्हीं को पहचानते हैं, उन्हीं की अजमत को जानते हैं, उन्हीं को जानते हैं। अगर सईद हकीम कि ये उन नजफ के बुजुर्ग तरीन मराजी में से आयतुल्लाह मोहसिनुल हकीम के नवासे, मैं इनकी तारीफ क्यों कर रहा हूं? कोई पॉलिटिशियन थे इसलिए? कोई मेरे रिश्तेदारी थी इसलिए? नहीं, फकत एक वजह है कि उलूम आले मोहम्मद की नक्श निशान पे बंदे खुदा ने अपनी जिंदगी को वक्फ किया था। जब इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु ताला फरजहु शरीफ शेख मुफीद अलैहि रहमा की लहरत के ऊपर अगर मर्सिया पढ़ सकते हैं, वजह क्या है? सिर्फ और सिर्फ वजह यह है, सिर्फ और सिर्फ वजह यह है कि तौहीद को बयान करने वाले हैं, रिसालत को बयान करने वाले, दीन मोहम्मद व आले मोहम्मद को बयान करने वाले हैं। तो इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु ताला फरजहु शरीफ गिरिया हो रहे हैं, नारा हो रहे हैं, गिरिया कर रहे हैं, मातम कर रहे हैं, आज़ादार है। इसलिए शेख मुफीद का वाक्य आ गया तो हम शेख मुफीद को फकत जानते हैं। अब आज किसको जानते हैं? जिनका मीडिया में नाम है। मैं नाउज़ुबिल्लाह मैं सारी आगे सिस्तानी की तौहीन नहीं करना चाहता हूं, यकीनी तौर पर मुसलमान मराठीन में से है, लेकिन हम उनको जानते हैं जिसको मीडिया बयान करते हैं, हम उसी को मर्चे मानते हैं, उसी को आले मानते हैं, उसी को फकीर मानते हैं, उसी को मुजाहिद मानते हैं, उसी को मुखलिस मानते हैं, और पढ़ने वाले तो यहां तक पढ़ जाते हैं कि वो तो हमारा इमाम ज़माना हो गया। ये अलमिया नहीं तो सब क्या है? अफसोस का मकाम नहीं, मुझे बताइए आलम तशय्यु के लिए इससे बढ़कर अफसोस क्या होगा कि चंद दिनों पहले जिसकी दलील मैंने आपकी सदन बयान की कि यकीनी तौर पर इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु ताला फरजहु शरीफ आज़ादार होंगे, लेकिन आज जो हम इमाम ज़माना क्या किया इमाम ज़माना के लिए? अरे
امام زمانہ کے غم میں تو شریک ہوں ہم. یہی ممبر اسے کہتے ہیں نا کہ کیا کیا ہم نے امام زمانہ کے لیے. یہ سنتے ہیں نا پورے 10 دن ہم نے یہی سنا ہم نے کیا کیا امام زمانہ کے لیے. اس امام زمانہ کے قلب مبارک کی کیفیت کو ذرا معلوم کریں. اپنی زندگی کو وقف کیا جس فقی نے جس مرجے نے. یاد رکھیے گا فقط مرجے وہ نہیں ہوتا کہ جس کی ہم تقلید کریں. فقی فقط وہ نہیں ہے. احترام توجہ کیجیے گا کوئی وہ امام معصوم تو نہیں ہے. فقی کو امام معصوم تو نہیں ہے کہ جس کو ہم مولا مانے وہی مولا ہے. یہ تو فقط مولا کے تسلسل میں دیکھیے فرق کریں تسلسل کو فرق لائن کھینچے ہر چیز کی لائن کھینچے. مولا کا تسلسل الگ ہے فقہا کا تسلسل الگ ہے. ایک درود پڑھ دے محمد والے محمد پر. مولا کا تسلسل کہ جب ہم نے امیر المومنین کو مانا تو کوئی خیر نہیں ہے کوئی خیر نہیں ہے. جب امام مصطفیٰ سلام اللہ علیہ کو مانا کوئی خیر نہیں ہے. ان 12 اماموں کو مانا تو ان 12 اماموں سے ہٹ کر کوئی نہیں ہے. لیکن مانا چاہیے ایسا نہیں ہے کہ اگر میں مثلا آگے سیستانی کا مقلد ہوں تو دوسرے مرجع کی کوئی حیثیت نہیں ہے تقلید نہیں ہے. لیکن مقام اور منزلت یاد رکھیے گا. آگے خوئی نے مثال دی ہے شعر اللہ کی جہاں عزاداری میں مثال آتی ہے وہاں فقہا اور مراجعین کی موت کو ان کے جنازے کو ان کے وجود کو شعر اللہ کا ہے. شعر اللہ ہے. شعر اللہ کسے کہتے ہیں جن کے وجود سے اللہ یاد آئے اس کو شعر اللہ کہتے ہیں. ہمارا حال کیا ہے ہمارا حال ہے میڈیا ہماری نگاہیں فوکس ہے اس گھوڑے کی طرح جس کے دائیں بائیں طرف کو لگا دیے جاتے ہیں پردے کہ جس کو سوائے سامنے کی کچھ نظر نہیں آ رہا ہے. نعوذ باللہ من ذالک نعوذ باللہ من ذالک. ایک شیعہ کو ایسا نہیں ہونا چاہیے. شیعہ اہل بیت اطہار اسلام کو یہ نہیں ہونا چاہیے. تعلیمات آل محمد سے آشنا ہونا چاہیے. تعلیمات جو جس کا جی چاہتا ہے میڈیا پہ ڈال دے. معذرت کے ساتھ یہ جملہ کہہ رہا ہوں فیس بک واٹس ایپ یہاں تک کہ اب تو یہ میڈیا ٹرانسفر ہو چکا ہے ممبر کی حد تک. معذرت چاہتا ہوں میں اب یہ ممبر بھی میڈیا ہی ہے جس کا جو جی چاہے آگر پڑھ دے. کوئی آگر کہے کل ناپاس مجمع میں نعرہ حیدری لگائے ڈوب کر مر جائے کل ناپاس یعنی کیا مطلب اور جملہ کیا کہنے والے کا یاد ہے نا ہم کربلا میں نہیں تھے اب ہم کل ناپاس نعوذ باللہ من ذالک. مولا حفاظت نہ کر سکے نعوذ باللہ من ذالک ہم حفاظت کریں گے آپ کی. کسی کو احساس ہی نہیں ہے اتنا بڑا جملہ. ہم سب کے سب عباس ہیں. عباس کے غلاموں کے غلاموں کے غلاموں کے سلام اللہ ہے کہ غلاموں کے غلاموں کے قدموں کی خاک کے برابر بھی نہیں ہے. کلو نہ عباس ذرا تصور تو کریں. ارے جب حبیب ابن مظاہر آئے تھے نا اصحاب حسینی کے خیمے پر بلکہ نہیں مولا حسین کے خیمے پر ایک دفعہ مولا عباس اور جو اصحاب اہل بیت تھے جو امام حسین کی دو کیٹیگری ہیں اصحاب کی ایک خاندان آل محمد کے اصحاب ایک آل ایک دوسرے اصحاب امام حسین. جب حبیب ابن مظاہر اپنی پارٹی کے ساتھ آئے تو اصحاب امام حسین کے جو اہل بیت سے جن کا تعلق تھا روک دیا کہا کہ ہم جائیں گے بنت رسول کو یقین دلانے کے لیے کہ ہم آپ کی حفاظت کے لیے ننگی تلواریں لے کر آئے تھے. حبیب ابن مظاہر نے نہیں کہا تھا کہ میں ہوں عباس. مسلم نے اسے جلا نہیں کہا تھا میں ہوں عباس. جب تک آپ کا عباس زندہ ہے کون آپ کے پردے پر آ جانے دے گا. نعوذ باللہ من ذالک. معرفت رکھتے تھے مولا عباس کی. وہ کہنے والا بھی معرفت رکھتا ہے سننے والا بھی معرفت رکھتا ہے. افسوس کا مقام ہے نہ آج کہنے والا وہ معرفت رکھتا ہے نہ سننے والا وہ معرفت رکھتا ہے. کلنا عباس یعنی کیا مطلب. اور یہ کہنے والا جس نے یہ کہا کہ ایک عام مرد مقام امیر المومنین تک پہنچ سکتا ہے نعوذ باللہ من ذالک. ایک عام عورت مقام حضرت زہرا سلام اللہ علیہا. اور بعض اوقات ہمارے ممبروں سے بیان کیا جاتا ہے اس طرح بیان کیا جاتا ہے جیسے بس اب جو ان کی سیرت ہے اس کو اپنی زندگی میں اسی طرح ہو لے کر آتا ہے.
मिलना चाहिए। और रोड पर निकल आएंगी खवातीन, किसके नाम पर निकली? आले मोहम्मद के नाम पर। याद रखिएगा, मजमा जमा करना है, सबसे इजी ऐसे से आले मोहम्मद का नाम, आले मोहम्मद का नाम, आले मोहम्मद के नाम पर जिसको जो जमा करना हो कर ले, जो चूरन बेचना हो आले मोहम्मद के नाम पर बिक जाएगा आपका। एक दुरूद पढ़ ले मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। अगर सईद हकीम से सवाल किया, सवाल किया कि ये अगर कोई कहे तो वो क्या है, अगर कोई किसी की ये नजर हो, किसी मुफक्किर की ये नजर हो कि क्या नजर, कि एक आम मर्द नाउज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक अमीरुल मोमिनीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मकाम तक पहुंच सकता है, एक आम औरत मकाम है हज़रत ज़हरा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंच सकती है, अगर सईदुल हकीम मरहूम अलैहि मकाम उसे सवाल किया, एक मतलब जवाब दिया, क्या जवाब दिया? हुवल जाहिल औ मुतजाहिल, या तो ये कहने वाला जाहिल है या मुतजाहिल है। ये खतरनाक साइन है। मुनाफिक किसको कहते हैं? मुनाफिक किसको कहते हैं? मुनाफिक कहते हैं जो अपने कुफ्र को छुपाए ईमान को जाहिर करे, अपने ईमान को जो जाहिर करने वाला है, तजाहुर करना। तजाहुर किसको कहते हैं? क्या करता है? शो करता है, एहतमाल कम है। यह मुतजाहिर है कि अपनी जहालत को शो कर रहा है, जैसे मुझे मालूम ही नहीं है। फिर आगे हकीम कहते हैं मगर उस हदीस को भूल गए। अगर ये तो बहुत छोटी सी हदीस है, छोटी सी हदीस ये जिसको आगे सईद हकीम ने जिसकी तरफ इशारा किया, वरना तो जाहिर वाजे है। बन जाइए रासिखुना फिल इल्म, बन जाइए रासिखुना फिल इल्म। कुरान कह रहा है ला यालमु तावीलहु इल्ला अल्लाह व रासिखुना फिल इल्म, मैं खुदा से कहूं खुदा एक टुकड़ा रह गया, ला यालमु तावीलहु इल्ला अल्लाह व रासिखुना फिल इल्म, और वो जो कोशिश करे और मकामे अली तक पहुंच जाए वो भी जान लेगा तावील कुरान को, वो भी जान लेगा तावील कुरान को। एक जुमला कहा आगे सईद हकीम ने कि वो रसूल की हदीस, या अली ला यअरुका इल्ला अना अव्वल व अल्लाह, ए अली तुम्हें किसी ने नहीं पहचाना, या मैंने पहचाना, या खुदा ने पहचाना है। अरे जब अली की मारिफत मुमकिन नहीं तो उस मकाम को हासिल करना कैसे मुमकिन हो सकता है? नहीं, अपने बच्चों के लिए समझाओ क्या मतलब हुआ दो चीजों के दरमियान। आप किसी पहाड़ के टू पहाड़ के नीचे खड़े हो जाए, केटू पहाड़ के नीचे खड़े हो जाए और आप उसकी बुलंदियों को देखें, उसकी बुलंदियों को देख पा रहे हैं या नहीं देख पा रहे हैं? लेकिन आप में ताकत नहीं है, आप में तवानाई नहीं है, आप में कुदरत नहीं है, लेकिन उस मकाम को देख रहे हैं, लेकिन उस मकाम तक पहुंच नहीं सकते क्योंकि ताकत नहीं है। अरे अमीरुल मोमिन का मकाम, आले मोहम्मद का मकाम, रसूल फरमा रहे कि वो मकाम है जहां जहां पहुंचना तो दरकिनार, अरे जिसको देखा तक नहीं जा सकता है, इसको दर्द नहीं कर सकता इंसान, दर्द नहीं कर सकता इंसान। एक दुरूद पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। बस अब कुरान क्या कह रहे हैं तवज्जो कीजिएगा, आयत यहां तक मेरे साथ है आप लोग। एक दुरूद पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आयत की तावीलात को कोई नहीं जान सकता सिवाय अल्लाह के और रासिखुना फिल इल्म के। यहाँ पर आपकी खिदमत में दो मिनट चाहिए, उसके बाद एक हदीस मुलाहिज़ा फरमाइएगा, तवज्जो कीजिएगा, आपकी तवज्जो को तालिब हूं। कुरान एक हदीस मोतबर आपकी खिदमत बयान की थी। अच्छा देखिए, बात आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ेगी, जाहिर है एक ही मस्जिद में सारे वो मतालिब बयान नहीं कर सकता हूं। मासूम ने क्या फरमाया, मा मिन आयतिन इल्ला वलहु ज़हरुन व बातिन, कि कोई भी आयत ऐसी नहीं है जिस आयत पर आप उंगली रखें, जिस आयत पर आप उंगली रखें वो आयत क्या है, उसका एक जाहिर है और उसका बातिन है। और बाद रिवायतों में ये बयान किया गया एक एक आयत के कितने बातिन हैं, 70 बुतून है, 70 बुतून है। अच्छा बातिन का मतलब है क्या, हमें क्या मालूम, ये तो अल्फाज है ना, इमाम ने अल्फाज बयान किए, बातिन बातिन का मतलब क्या, हमें क्या मालूम, ना मुझे मालूम ना आपको मालूम ना किसी को मालूम, वो जो जानने वाला है वो ही जानता है कि बातें हैं।
فاسقون في الانت کے امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام مجھے سوال کرو کب اس کے کہ میں تمہارے درمیان سے چلا جاؤں میرے نزدیک میرے پاس علم الاولین بھی علم الاخرین بھی ہے ہذا لعاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ ہذا صفت العلم ہذا ما زکا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ زکا یہ تین تعبیرات امیر مومن کیا فرماتے امیر مومن فرماتے ہذا لعاب رسول اللہ یہ میرا تھوک نہیں ہے لحم کا لحمی دم کا دمی نفس کا نفسی ہذا لعاب رسول اللہ اچھا لعاب کی طرف کیوں اشارہ ہے کیونکہ زکن زکا وہیں سے ہے ہذا لعاب رسول اللہ ہذا صفت العلم ہے صفت کسی کہتے ہیں مخزن کو جہاں ذخیرہ ہو یہاں اولین و آخرین کا علم ذخیرہ ہوا ہوا ہے سلونی سوال کرو مجھ سے ہذا لعاب رسول اللہ ہذا صفت العلم ہے ہذا ما زکا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ زکن زکا اچھا زکن زکا میرا امید کرتا ہوں اس سے زن انشاءاللہ کہ آپ لوگ جانتے ہوں گے زکن زکا کسے کہتے ہیں اب وقت میں اتنی گنجائش نہیں کہ میں زکن زکا کو اس کی تفصیل بیان کروں چلیں جتنی سے تم جملے میں کہہ دوں زکن زکا علم حاصل کرنے کا کیا طریقہ ہے علم حاصل کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ یا سماعتوں سے ہے یا بصارتوں سے ہے یا آنکھوں سے انسان سیکھتا ہے میجر یا کان سے سنتا ہے ورنہ چھو کر بھی علم حاصل ہوتا ہے کہ یہ آیت ٹھنڈا ہے یا گرم ہے ممبر تو یہ علم ہے نا یہ بھی تو علم ہے چکھ کر بھی کہ یہ نمکین ہے یا نمکین نہیں ہے تو یہ چند ذریعے ہیں یہ ہمارے علم حاصل کرنے کے ذریعے ہیں آل محمد علم کس طرح حاصل کرتے ہیں خب ہم آل محمد کے بارے میں سنتے بھی اور حقیقت بھی کسی درسگاہ کسی یونیورسٹی کہیں جا کر علم حاصل نہیں کرتے پھر کس طرح علم آتا ہے ان کے پاس علم کس طرح آتا ہے یہاں پر آج کے زمانے میں سمجھانے کے لیے بہت آسان مثال ہے کہ اگر مثال کے طور پر ایک ہارڈ ہے کمپیوٹر کی ایک ہارڈ ہے اس ہارڈ میں ڈیٹا ہے 1 ٹیرا کا اب میرے علم کے مطابق 1 ٹیرا میجر ہے ابھی 1 ٹیرا 1000 GB ہوتا ہے نا 1000 GB نا 1000 GB کا ڈیٹا ہے اس کے اندر اب اس ڈیٹا کے اندر جو کچھ موجود ہے اگر آپ کو اس کو شفٹ کرنا ہے کہیں پر تو آپ نے یہاں سے کیبل لگایا یہاں کیبل لگایا اور یہ سارا کا سارا ڈیٹا یہاں پہ منتقل ہو رہا ہے اب مجھے نہیں معلوم کتنی دیر لگے گی لیکن ڈیٹا منتقل ہو رہا ہے 1 گھنٹہ 2 گھنٹہ کتنی دیر نہیں معلوم ہے تو یہ کیا ہو رہا ہے علم منتقل ہو رہا ہے ڈیٹا علم ہے نا کسی قسم کا بھی علم ہے ڈیٹا تو یہ علم منتقل ہو رہا ہے کتنی دیر لگی بہت ٹائم لگ گیا اب توجہ کیجیے گا اس ڈیٹا میں کتنا علم ہوگا اتنا علم ہوگا جو ایک عام بشر کے پاس علم موجود ہے بھائی ڈیٹا میں کون فیڈ کرتا ہے اس ہارڈ میں کون علم کو فیڈ کرے گا کون ڈالے گا ایک عام بشر ہی ڈالے گا نا آئے وہ ڈالے گا کہ جو سلونی کا دعویٰ کر رہا ہے کہ میرے اور آپ کی طرح کوئی جاہل انسان جاہل یاد رکھیے گا آل محمد کے سب جاہل ہے کون ڈالے گا وہی جس جو بشر خطاؤں کا پتلا ہے صحیح غلط سب کچھ ڈال دیا اسے ڈیٹا اب وہ ڈیٹا منتقل ہو رہا ہے 4 گھنٹوں میں نہیں معلوم مجھے کتنی دیر یہ ڈیٹا منتقل ہو رہا ہے یہ علم منتقل ہو رہا ہے لیکن توجہ کیجیے گا نہ اس ٹیرا ہارڈ کے پاس شمول ہے نہ جہاں منتقل ہو رہا ہے اس کے پاس شمول ہے
भाई मेरे साथ रहिएगा। शऊर किसके पास है? आपके पास, मेरे पास। हम शऊर रखते हैं। अब कह रहे हैं दुनिया तरक्की कर रही है, तरक्की कर रही है, तरक्की कर रही है, ऐसे रोबोट बनाए जा रहे हैं। मुझे नहीं मालूम आया ऐसे रोबोट बन सकते हैं कि जो मेरे और आपकी तरह शऊर रखते हो, या जो फील करेंगे वो ही हद तक रहेगा। मेरे साथ इंशाल्लाह। बस ये हार्ट इसमें टैंकर डाल दिया, इल्म डाल दिया, 1 टेरा का इल्म, 1000 GB, 1000 GB का टैंकर डाल दिया। अब वो मुंतकिल हो रहा है, डालने वाला भी जाहिल, अगर जो शऊर रखता है लेकिन जाहिल, थोड़ा सा समंदर में कतरे के बराबर इल्म है उसके पास, और उसने 1 टेरा का इल्म डाल दिया उसके अंदर, समंदर में कतरे के बराबर इल्म है, 1 टेरा का इल्म डाल दिया। किसको डाला? उस बेशऊर हार्ड को, उस बेशऊर हार्ड को इल्म फिल्ट कर दिया। अब वो मुंतकिल हो रहा है यहां से यहां, चंद घंटे लगेंगे, सही। बस आसान अपने बच्चों को समझाने के लिए, एक हार्ड है रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। क्या है वो? वो हार्ड क्या है? वो हार्ड क्या है? छठे इमाम नहीं, पांचवे इमाम, इमाम मोहम्मद बाकर अलैहि सलातो वसलाम। मा तकुलु शिया, यानी ऐसा लगता है कि जो आयमा ने मेहनत की थी ना, देखो उस जमाने में शिया कोई पढ़े लिखे तो दुनिया में नहीं आए थे ना, आहिस्ता आहिस्ता पढ़ा रहे मासूमी। 1400 साल के बाद भी, माजर की शराब के बारे में बात नहीं कर रहा हूँ, एक जनरल बात कर रहा हूँ, 1400 साल के बाद भी ऐसा ही लगता है कि शिया उसी मकाम पर खड़े जिस पर, जिस मकाम को छठे इमाम छोड़ गए थे। छठे इमाम बनाते मा तकुलु शिया फी अली व मूसा व अली व ईसा अलैहिस्सलाम, कि शिया उनके बारे में नहीं पूछा। उनके बारे में एक रिवायत कल इंशाल्लाह बयान करूंगा, उन और शिया को मालूम है ना कि उन और शिया किसको कहते हैं, उन और इन। तवज्जो कीजिएगा, मा तकुलु शिया फी अली व मूसा व ईसा अलैहिस्सलाम, कि शिया अमीरुल मोमिनीन और मूसा और ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में क्या कहते हैं। रावी सवाल करते हैं फबैमा सा, किस एतबार से? इमाम फरमाते असलुकम मिन अल इल्म, इल्म के एतबार से शिया, और शिया अमीरुल मोमिनीन हजरत मूसा और हजरत ईसा को एक बराबर में लेकर आते हैं। कम अज कम उस जमाने के शिया इतनी तो मारिफत रखते थे। आज हमारा शिया का लेवल इतना नीचे आ गया कि दूसरों की सुन सुनकर क्या कहूं, वो बन गए जो सुन से बनते हैं। एक दुरूद पढ़ते हैं मोहम्मद वाले, मोहम्मद वाले इस्तेदलाल कर रहे हैं, इसको कहते हैं दिरायत। मुहकम आयत समझ गए ना, आयत मुहकमात किस तरह समझी जाती है, इमाम पढ़ा रहे हैं। अरे बस हम इतने आजिज हैं, तवज्जो कीजिएगा। बशर, अब बशर में कौन कौन आता है? आले मोहम्मद को माइनस कर दे, बशर इतना आजिज है कि कुरान ने किताब ऐसी नाजिल की जिसमें आयत मुहकमात रखी और कहा कि तुम समझ सकते हो, फिर भी हम नहीं समझ पाते, तो आयत मुतशाबे को क्या समझेंगे। अब इमाम इससे ज्यादा सिखा रहे, इमाम फरमाते हैं फखासम हो, उन शियों के साथ मुखासिमा करो, मुनाजरा करो। मा तकुलु शिया, शिया क्या कहते हैं इस बारे में कि अन्ना मा लिरसूल अली अलैहिस्सलाम लिरसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, पहले एक जनरल कानून बनाया कि जो रसूल के पास है, जो रसूल के पास है वो अली के पास है। साथ है मेरे, जो रसूल के साथ के पास है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो अमीरुल मोमिनीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास है। अच्छा, यहां पर इमाम ने ज्यादा जोर नहीं दिया उस सहाबी को, वरना तो कुरान से इमाम साबित करते हैं। किसे? कौन सी आयत से? अच्छा, नफ्से रसूल से, नफ्से रसूल से,
भाई अली नफ्से रसूल है, आए मुबाहला नफ्से रसूल है, जो रसूल के पास है वो अमीर मोमिन के पास है। याद है बात बात होगी। अब इमाम दो आयतों को लेकर आ रहे हैं, हजरत मूसा हजरत ईसा। हजरत मूसा के बारे में इमाम आयत लेकर आते हैं, कुरान की आयत है, वकतबना लहू फिल अल फिल अलवाह मिन कुल इल्म मिन कुल इल्म, कि हमने हजरत मूसा के लिए तौरात में हर इल्म से कुछ लिख दिया। अगर आप लोग मेरे साथ रहेंगे तो ये चल सकूंगा मैं, वरना नहीं चल सकूंगा। एक दुरूद पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद, क्या फरमाया इमाम ने? इमाम ने फरमाया वो कतबना लहू यानी मूसा सलाम अल्लाह के, खुदा ने मुताल ने हजरत मूसा के लिए लिख दिया अलवाह में लोह में मिन कुल इल्म, हर इल्म से मिन। कल मैंने आपकी खत्म बयान किया था, मेरी याद रखिएगा, मिन किसके लिए आता है? पास के लिए। अब आप लोग तो माशाल्लाह सुनने वाला मजमा है, इसलिए मैं सुन कह रहा हूं सुनने वाला मजमा, मगर आप नहीं सुनते। वो मन इंदहु इल्मु मिन अल किताब कुल कफा बिल्लाह शहीदन बैनी व बैनहु मन इंदहु इल्मु अल किताब, सुनते या नहीं सुनते? मुझे तो ऐसा लग रहा है कि आज शायद मैं कोई अरबी जबान में बात कर रहा हूं या फारसी जबान में बात कर रहा हूं। एक दुरूद पढ़ते मोहम्मद वाले मोहम्मद, रिसालत की गवाही देने के लिए अल्लाह काफी है और वो काफी है जिसके पास इल्मुल किताब है। नहीं कहा इल्मु मिनल किताब, किसके ने कहा इल्मु मिनल किताब? अना आती का हजरत नहीं आसिफ बखिया, मैं भी भूल गया था एक लम्हे के लिए, जनाबे सुलेमान का वजीर, जनाबे सुलेमान का वजीर, जब हजरत सुलेमान ने कहा कि कौन तख्त को लेकर आएगा तो कुरान ने नाम नहीं बयान किया, कुरान ने नाम बयान नहीं किया, बल्कि क्या कहा अना आती का, काल लजी हुआ इंदहु इल्मु मिनल किताब, उस शख्स ने कहा जिसका नाम तारीख में बताया आसिफ बखिया, उसके पास क्या था? उसके पास किताब का कुछ इल्म था। क्या कहा? अना आती का कपड़ा यक्तत तरफ कि ऐ जनाबे सुलेमान आपकी पलक झपकने से पहले मैं तख्ते बिल्कीस को लेकर आ जाऊंगा। तो वहां पर क्या इस्तेलाल किया? वहां आयमा ने इस्तेलाल किया कि आसिफ बखिया के पास इल्मु मिनल किताब था, किताब का कुछ इल्म था, तो ये ताकत और कुदरत कि जनाबे बिल्कीस का तख्त पलक झपकते लेकर आ गए तो वो हस्ती अमीरुल मोमिनीन की जिनके पास इल्मु किताब कुल किताब का इल्म हो उनकी ताकत का क्या आलम होगा? राशिखुना फिल इल्म की ताकत देखिएगा, राशिखुना फिल इल्म की कुदरत को देखिएगा।
हजरत मूसा के लिए क्या हुआ? हजरत मूसा के लिए ये हुआ कि जिसको कुरान ने बयान किया और मासूम ने इस्तेमाल किया कि हर इल्म से कुछ डाल दिया तौरात में और वो दे दिया हजरत मूसा को। और खत्मी मर्तबत के लिए कुरान में नाजिल हुआ, क्या कह रहे हैं? जिनाबे का शहीदा अला हाउलाई व अंजलना अलैकल किताबा तिबयानन लिकुल शयइन। हमने आपको गवाह बनाकर इस कौम पर भेजा और आप पर एक ऐसी किताब नाजिल की जिसमें हर शय का इल्म बयान किया गया। तिबयानन लिकुल शयइन, अरे तवज्जो करें, शय का इतराक आपके तसव्वुरात की दौड़ में जिस जिस पर लफ्ज शय आता है उसका इल्म मोहम्मद वाले मोहम्मद के पास है। तफसीर करते हैं कहां रुकते हैं? अल्लाह पर। कहां स्टॉप करते हैं? अल्लाह पर। ला यालमु तावीलहु इल्लल्लाह, बस अल्लाह के अलावा कोई कुरान को कोई नहीं समझ सकता है। कुरान में क्या कुछ बयान है, क्या कुछ बयान है? तिबयानन लिकुल शय, कुरान में हर चीज मौजूद है। अब ढूंढ लीजिए, कुरान कह रहा है तिबयानन लिकुल शय, लगा लीजिए मैग्नीफाइंग ग्लास, माइक्रोस्कोप, जो निगाहें जो असबाब आप लगा सकते हैं निकाल लीजिए। नहीं, कुरान ने पहले ही रोक दिया आपको, कुरान ने पहले ही रोक दिया। क्या कहा? कि मुतशाबे में कदम मत रखना, मुतशाबे में कदम मत रखना। मुतशाबे का इल्म फकत फकत अल्लाह के पास है, वो लोगों की मुफस्सिर के एतबार से। मैं कहूंगा कि क्या जरूरत थी कुरान की शक्ल में नाजिल करने की, फिर रहने देता खुदा अपने लोहे महफूज में ही। बस कोई नुमाइंदा होना चाहिए जो कुरान से तिबयानन लिकुल शयइन उम्मत को बता सके। तिबयानन लिकुल शयइन, कुरान में हर शय बयान है, हर चीज बयान है। क्या फरमाते अमीरुल मोमिनीन? अमीरुल मोमिनीन फरमाते सलूनी सलूनी कबलन तफकिदुनी हाजा सफतुल इल्म जब परिंदा अपने परिंदे को अपने बच्चे को खिलाता है, चोंच में चबा कर खिला को अपने बच्चे की चोंच में रखता है, इसको कहते हैं सकन सक्का। अरे सारा का सारा डेटा पलक झपकने में कलमे मुबारक से रसूल खुदा से अमीरुल मोमिन के सीने मुबारक में मुंतकिल हो रहा है, वो भी इस अंदाज से कि अमीरुल मोमिन फरमाते अल्लमनी अल्फा बाबिन कि रसूल खुदा ने मुझे हजार बाप सिखाए। लेकिन इस डेटा की अजीब बरकत है कि जिन हजार बापों से मैंने और मजीद हजार दस हजार मसलों को नहीं हजार बाबों को खोल दिया। ये हाजा ये है सक्का सक्का। और हमारे उलूम और आले मोहम्मद के उलूम में एक फर्क है, वो क्या फर्क है? मैं बोलते बोलते भूल जाता हूँ, रट कर आता हूँ भूल जाऊंगा, दो दिन बाद ये तकरीर भी भूल जाऊंगा, आयात भी भूल जाऊंगा, रिवायात भी भूल जाऊंगा। जब मैंने इतनी मुश्किल से याद किया तो आपके बारे में गुस्से से यही रखता हूँ, आप भी मेरी तरह भूल जाएंगे। लेकिन आले मोहम्मद का इल्म ऐसा नहीं हुआ करता, मुरूर जमान से जमाने के गुजरने से इल्म फरामोश नहीं हुआ करता, बल्कि जिस वक्त जिस आन जिस लम्हे सवाल किया जाए इसी तरह जवाब दिया जाता है। कि जब अमीरुल मोमिनीन से उस शख्स ने सवाल किया था, यानी खलीफा दोनों ने सवाल किया था, या अली जब आपसे सवाल किया जाए आप फौरन कैसे जवाब देते हैं? अमीरुल मोमिनीन ने अपने हाथ को इस तरह रखा, नहीं मालूम किस तरह रखा, और रखा रखकर सवाल किया, या अमीरुल मोमिनीन सवाल किया उस शख्स से खलीफा दोनों से, बताओ मेरे हाथ में कितनी उंगलियां हैं? तो कहने वाले उस शख्स ने फौरन कहा आपके हाथ में पांच है। अमीरुल मोमिनीन ने कहा कि फिर तुमने कैसे कह दिया बगैर सोचे बगैर तदब्बुर के बगैर समझे बगैर तफक्कुर किए हुए? याद रखिएगा अगर आप मुझसे कोई सवाल पूछे मुझे सोचना पड़ेगा, किसी
फकीर से सवाल करे तो मुमकिन है फकीर ये कहे ठहर जाओ, मैं जाऊं पहले अपना दर्ज खारिज जो 10 साल पहले 20 साल पहले दिया था उसमें जाकर चेक करूंगा। लेकिन आले मोहम्मद हुज्जत खुदा इस तरह नहीं हुआ करती है, हुज्जत खुदा इस तरह नहीं होती। यहां सवाल निकला, अरे सवाल निकला को भी छोड़ दिए, कितनी ही ऐसी रिवायत है जहां जहां पर सहाबी के ज़हन में सहाबी के कल्ब में सहाबी के दिल में सवाल आया इमाम ने जवाब दे दिया। वहां तफक्कुर नहीं है, तदब्बुर नहीं है, इसलिए तफक्कुर वहां करना होता है जहां कुछ फॉर्मूलाज है वहां पर सोचना पड़ता है, जहां तमाम के तमाम उलूम हाजिर हो। लेकिन हुजूर अगर मेरे सामने खूब ये सारा ये एक इंसाइक्लोपीडिया है, 1000 जिल्दों की इंसाइक्लोपीडिया, सारे उलूम हाजिर है, कितना टाइम लगेगा? बहुत टाइम लगेगा। क्या हुजूर का आलम है मुझे और आपको नहीं मालूम है? एक जवाब अब यहां तक पहुंचे, चले जाते जाते एक रिवायत सुन लीजिए। चौथे इमाम नाम है सज्जाद अलैहिस्सलाम, तमाम आलम पर ये दुनिया एक आलम है, आयमा की का इहाता किया है एक रिवायत के बकल एक काइफ या मुनजिर इमाम की खिदमत में आया, काइफ कयामत शनास, मुनजिर सितारों का इल्म रखने वाला, वो सितारों के इल्म के बाद एक इल्म होता है, ये खुद एक इल्म है कि आपको ऐसा लगेगा जैसे सितारे का इल्म रखने वाला जैसे कोई जादूगर है, कोई इल्म खैर रखता है। तो हमारी मुश्किल ये ना कि किसी ने कोई बात कह दी तो हमने फौरन कहा ये तो इल्म खैर रखते हैं, और मुसीबत ये कि आयमा के इल्म खैर की बात करो तो कहते हैं खुलू कर दिया। अब मुनजिम क्या है? मुनजिम जिस तरह आपको मालूम है ना कि 2 प्लस का निशान लगाया 2, आपने फौरन जवाब नहीं दिया 4। अब हमारे इल्म का इहाता इतना है तो मेरा क्या कसूर? वो मुनजिम के इल्म का इहाता ये कि सितारों की हरकतों से सितारों की मकामात से वो बता देगा, पेशनगोई कर देगा कि ये कोई इसी तरह फार्मूलों की तरह 2+2=4 की तरह उसके लिए एक मुनजिम आया, कोई मामूली इंसान नहीं आया, मुनजिम आया इमाम की खिदमत में। इमाम ने कहा हल अदुल्लु का शय शख्सुन रजुलुन, मैं तुम्हें एक शख्स के बारे में रहनुमाई करूं मेरे साथ है, मैं तुम्हें मुनजिम आया चौथे इमाम की खिदमत में। किताबे बुरहान में इस रिवायत को बयान किया गया, मुख्तलिफ मकामात पे ये रिवायत मौजूद है। हल अदुल्लु का अला रजुल, ऐ मुनजिम मैं तुम्हें ऐसे शख्स की तरफ, देखिए मेरी बात को कनेक्ट कर कीजिएगा कि ये सारे के सारे उलूम आप किसी लाइब्रेरी में चले जाइए, चारों तरफ किताबें ना, आयमा के इल्म के मुकाबले में ये क्या है? समंदर के सामने खतरा। आपके हाथ में आपके अख्तियार में पूरी लाइब्रेरी है, अगर कोई ये पूछे कि इस किताबों में से मुझे फुला नुक्ता निकाल कर दीजिए जिसमें लाखों किताबें हो, तो कहेंगे तो इम्पॉसिबल है भाई, ये इल्म तो आपके सामने हाजिर है ना, तो निकाल लीजिए। कहा नहीं ऐसा तो मुमकिन नहीं है, कितना वक्त चाहिए आपको? ये उम्र भी ना काफी है, ये है ना सूरत हाल, क्योंकि वो जो किताबें लिखी किसी एक राइटर की तो नहीं है, सैकड़ों राइटर की किताबों को जमा किया, इतनी बड़ी लाइब्रेरी बना दी, अगर सारे के सारे उलूम आपके सामने हैं, आले मोहम्मद के सामने तिबियानन लिकुल शयइन किस तरह हाजिर है उसकी एक अद्दासी मिसाल सुन लीजिए कि जिस तरह खलीफा लोगों को कहा कि तुम्हारे सामने मेरी 5 उंगलियां हाजिर है, इस तरह कुल आलम का जमीन और आसमान का इल्म हमारे पास इसी तरह मौजूद है। चौथे इमाम की खिदमत में यह शख्स है, हल अदुल्लु का अला रजुल, मैं तुम्हें एक शख्स का पता बताऊं या तुम मैं तुम्हें एक शख्स का पता बताऊं कि उसकी खसूसियत क्या है? उसकी खसूसियत यह है कि जब से तुम यहां दाखिल हुए हो, तवज्जो कीजिएगा, जब से तुम यहां दाखिल हुए हो उस वक्त से वो शख्स 14 आलम की सैर करके आया है। जब से तुम यहां आए हो, जब से तुम
उसकी बराबर है। कितनी? और इमाम फरमाते हैं, तवज्जो करें, हल अदुल्लु का अला रजुल मर्रा अरबा अशर आलमन, कि वो शख्स 14 आलम की सैर करके आया और तुम्हारे सामने से गायब भी ना हुआ। फिर शक करते कैसे मुमकिन है, अली इब्ने अबी तालिब 14 मकामात तो क्या 40 मकामात तो क्या 1000 मकामात पे भी हो, तो अली के मानने वालों के लिए, अली के मार्फत रखने वालों के लिए शक और शुबा नहीं होना चाहिए। कोशिश कर रहा था कि आयमा के सामने कुल इल्म किस तरह इहाता किए हुए हैं। देखिए, आले मोहम्मद मखलूक होता है, मखलूक होता है, वो खालिक है ये मखलूक है, वो माबूद है ये आबिद है, वो लामहदूद है ये महदूद है खुदा की नस्बत। लेकिन अपने आप से कयास ना करें, आले मोहम्मद को अपने आप से कयास ना करें। इमाम फरमाते हैं ये इमाम के इल्म के इहाता की कैफियत। भाई खुदा के इहाते के बारे में क्या कहा जाता है, खुदा तमाम शय पर मुहीत किए हुए है, यानी उसका इल्म हर शय का है। तो जिस खुदा के ये आले मोहम्मद मजहर है, मजहर किसे कहते हैं, यानी जो खुदा की सिफत है, वो सिफत जो जलती है वो आले मोहम्मद में, वो आले मोहम्मद में, ये आले मोहम्मद अली मुसलमान कि जिनकी ताकत, जिनकी कुदरत, जिनका इल्म का ये मकाम और ये मंजिलत। लेकिन याद रखिएगा, यही मकाम और मंजिलत रखने के बावजूद वो सारे मसाइब को बर्दाश्त करना, ये आले मोहम्मद का ही कमाल हो सकता है। देखिए, जितनी बड़ी ताकत, जितनी कुदरत, जितना इल्म, जितनी फजीलत आले मोहम्मद की है, मसाइल में भी देखते हैं उतने ही ज्यादा मसाइल, उतने ही मसाइल। और जब शुक्र की मंजिल को देखते हैं तो उसी अंदाज से शुक्र करते हुए नजर आते हैं कि लगा पाया सज्जाद का, लगा पाया सज्जाद का। सज्जाद किसे कहते हैं, खुदा की नेमतों पर कसरत से जो इंसान सजदे शुक्र करने वाला हो उसका नाम है सज्जाद। अल्लाह अकबर। कोई है इस आलम में जो सैयद सज्जाद के बराबर मुसीबत को देखने वाला हो? असर आशूर फर्जंद जहरा की शहादत हो गई, लेकिन सैयद सज्जाद ने तो वो सारे मनाजिर देखे ना, पामाल अकबर का लाशा भी देखा, पामाल भाई कासिम का लाशा भी देखा, नन्ही सी कब्र भी देखी होगी ना। मकातिब बयान करते 11 मुहर्रम है, इमाम सज्जाद सलाम अलैहि अपने मुंह पर सवार है, एक बतो शहजादी ज़ैनब की निगाह सैयद सज्जाद पर पड़ी, तड़प गई, फरमाती है बेटा सज्जाद तुमने ये क्या आलम किया है, तुम्हारा ये क्या हाल है, अरे तुम तो हमारे आखिरी निशानी हो, हुज्जत खुदा हो, अरे तुम अपने आप को संभालो। सुने क्या आज़ादारो, सैयद सज्जाद क्या कहते हैं, फूफी अम्मा क्या करूं, बेगोर कफन लाशा बाबा का देख रहा हूं, पामाल लाशा है, अरे यजीदी फौज, उमर साद की फौज हमें तो मुसलमान भी नहीं समझती, अपने अपने लाशों को दफना दिया, अरे हमारे लाशों को ना दफना सके, ना दफनाया, हाय सैयद सज्जाद की किन किन मुसीबतों को याद करें, सैयद सज्जाद की वो मुसीबत
کوچے سے گزر ہو جائے قصاب کی کا دکان پر نگاہ پڑ جائے قصاب ایک پٹوا جانور کو ذبح کرنا چاہتا ہے سید سجاد آگے بڑھتے ہیں اے قصاب ٹھہر جا یہ بتا اس جانور کو ذبح کرنے سے پانی پیتا ہے یا نہیں ایک مرتبہ قصاب کہتا ہے یا رضی اللہ رسول اللہ آپ کے نانا کا پتی کیسے ممکن ہے جانور کو ذبح کرنے سے پانی نہ پلاؤ آئے سید سجاد مدینے سے کربلا کا رخ کرے السلام علیکم یا ابا عبداللہ فرزند زہرا فاطمہ فرزند رسول خدا تین دن کا بھوکا پیاسا ذبح کر دیا ایک گھونٹ پانی شبیر حسین فرشتہ پنجوانی فیملی کی تمام مرحومین کل مومنین و مومنات علماء کرام کے لیے ایک سورہ فاتحہ